नमस्कार दोस्तों। आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ जो हमारे लैपटॉप होते हैं, कंप्यूटर होते हैं, इनमें कुछ बीपी प्रॉब्लम आ जाती है, तो इसको कैसे सॉल्व किया जाए। मैं मुन्ना लाल सैनी, इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर, बांदीगी। माई कॉन्टैक्ट नंबर 8432303216। आप मुझे लैपटॉप एंड डेस्कटॉप रिपेयरिंग के लिए कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये देखिए, मैं आपको बता रहा हूँ ऑल टाइप बीप कोड ऑन लैपटॉप एंड कंप्यूटर। ठीक है, क्या क्या होता है। यदि मेरा लैपटॉप क्यों बीप कर रहा है और चालू नहीं हो रहा है, यदि बीप कोड मदरबोर्ड में किसी समस्या की ओर इशारा करता है तो आपको बोर्ड को बदलने की आवश्यकता हो सकती है। ठीक है, अगर किसी की तरफ संकेत करता है बीप कोड, तो आपको मदरबोर्ड बदलने की आवश्यकता हो सकती है। यदि कोड एक दोषपूर्ण घटक को इंगित करता है, दोषपूर्ण घटक मतलब कोई कंपोनेंट को, या फिर कोई उसके साथ में जो पेरिफेरल डिवाइस होते हैं, कीबोर्ड, माउस, या फिर जैसे सीमोस है, रैम है, हार्ड डिस्क है, ठीक है, उनको इंगित करता है, लेकिन घटक काम कर रहा है तो मदरबोर्ड पर एक दोष गलत बीप कोड का कारण हो सकता है। ठीक है, मतलब वो गलत है, इस चीज़ का कारण भी हो सकता है बीप कोड। ओके, अब आ जाता है जैसे 3 बीप कोड आ जाता है, 4 आ जाता है, 5 आ जाता है, 6 आ जाता है, 8 आ जाता है। तो 3 बीप कोड के बारे में बता रहा हूँ मैं आपको। 3 बीप कोड क्या है, इसमें क्या है, एक 3 तो छोटी बीप होती है। ठीक है, ये देखिए, मैंने अपने कंप्यूटर पर 3 बीप को कैसे ठीक करूँ। ठीक है, मैं अपने कंप्यूटर पर 3 बीप कैसे ठीक करूँ। कंप्यूटर शुरू होते ही 3 छोटे बीप करता है। अतिरिक्त मेमोरी निकाल लें। ठीक है, जैसे कोई एक्सटर्नल मेमोरी कार्ड लग रहा है, उसको निकाल लें। कंप्यूटर खोले और मेमोरी को रीसेट करें। कंप्यूटर को रिबूट करो, स्मृति स्थान स्वैप करो, एक अलग कंप्यूटर से ज्ञान कार्यशील मेमोरी का प्रयास कर स्मृति बदले। मतलब जो रैम होती है ना, उसको ठीक करो, उसको रीसेट करो, मतलब हटाओ, दोबारा साफ करके लगाओ। ये सब आपको करना होगा। ओके, फिर आता है 5 बीप। ठीक है, मेरा लैपटॉप 5 बार बीप क्यों कर रहा है। ठीक है, 5 बीप आमतौर पर इसका मतलब है कि रियल टाइम क्लॉक पावर सही नहीं है। जो क्लॉक पावर है जो कंटिन्यूस नहीं मिल रही है, जिसका अर्थ है कि आपकी नोटबुक में सी एम मतलब जो सीमोस होता है बैटरी की समस्या है। 5 बीप का मतलब क्या है, सीमोस बैटरी की समस्या है। ठीक है, सीमोस बैटरी कंप्यूटर और नोटबुक के अंदर स्थित होती है और रियल टाइम क्लॉक आरटीसी के बारे में जानकारी संग्रहित करती है। जो क्लॉक होती है वो सीमोस से कनेक्ट होकर निकलती है। मैं स्टार्टअप पर 3 बीप कैसे ठीक करूं। ठीक है, देखिए दोस्तों, मैंने हिंदी और इंग्लिश दोनों ही बना रखी है, जिसको जैसा अच्छा लगे वो उसको यूज कर सकता है। 5 छोटी बीप का मतलब है कि एक प्रोसेसर त्रुटि हुई है, मतलब प्रोसेसर में कोई खराबी हुई है। अगर 5 छोटी छोटी बीपें आ जाती है तो प्रोसेसर में कोई ना कोई दिक्कत आ रही है। एक क्षतिग्रस्त विस्तार कार्ड, सीपीयू या मदरबोर्ड इस एमआई बीप कोड का संकेत दे रहे सकता है। सीपीयू को रीसेट करके शुरू करें। यदि वह काम नहीं करता है तो किसी विस्तार कार्ड को रीसेट करने का प्रयास करें। लोगों दूसरा सीपीयू लगा कर देखो, जो प्रोसेसर होता है कोई दूसरा लगा के देखना चाहिए। देखिए दोस्तों, मैंने बहुत मेहनत करके मैंने आपके लिए नोट्स तैयार किया है, तो आप ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक करो, सब्सक्राइब करो और शेयर करना ना भूलें। पीसी पर 3 बीप का क्या मतलब है। प्रणाली की याददाश्त, मतलब सिस्टम की जो याददाश्त होती है 3 बीप की, वो
3 बीप जो एक विराम के बाद दोहराते हैं, और जब आप अपने कंप्यूटर को चालू करते हैं तो सिस्टम मेमोरी के साथ एक समस्या का संकेत मिलता है। 3 बीप जो बजाते हैं और फिर कंप्यूटर के सफलतापूर्वक शुरू होने पर रुक जाते हैं, उसका मतलब है कि बायोस को पुनः स्थापित किया गया था। ठीक है, ये देखो पहले तो मैंने इनको इंग्लिश में लिख रखा है। 3 बीप सेटिंग, व्हाट डज 3 बीप मीन्स ऑन पीसी। ठीक है, सिस्टम मेमोरी जो भी है, मतलब मैंने आपको हिंदी और इंग्लिश दोनों में लिख रखा है। इसमें लिख रखा है मेरा कंप्यूटर 3 बार बीप क्यों करता है। ठीक है, आप अपने इंटेल डेस्कटॉप बोर्ड को चालू करते हैं और यह लगातार 3 बीप बार 1 सेकंड की बीप फिर करता है। आप ये 3 बीप क्यों सुन रहे हो? इसका मतलब है कि एक स्मृति समस्या है, मतलब कोई सिस्टम की समस्या। वो क्या क्या समस्या हो सकती है सिस्टम में, वो ये है बीप और मेन रिप्रेजेंटिंग बीपिंग, मेमोरी एरर, बैड और इम्प्रोनिटी सेक्शन रैम। ठीक है, आई लॉन्ग शॉर्ट 3 शॉर्ट, एक लॉन्ग और 3 शॉर्ट, बैड वीडियो रैम एंड वीडियो कार्ड नॉट प्रेजेंट, तो ग्राफिक कार्ड वगैरह की दिक्कत हो सकती है। हाई फ्रिक्वेंसी बीप और एडिट CPU चेक फैंस और एडिट, जो CPU अगर ज़्यादा गर्म हो जाता है तो उसके लिए। थैंक यू दोस्तों, मेरी वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मेरा वीडियो लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो, और मैं आपको चिप लेवल के बारे में और बताता रहूँगा।